ये गोदरेज का स्प्लिट एसी है, इसमें नॉइस का प्रॉब्लम आ रहा है और कस्टमर का कहना है कूलिंग भी कम लग रहा है मुझे, क्योंकि फ्लो ही बराबर नहीं आ रहा है। ये एसी नीचे उतार कर मैंने चेक किया तो इसका ब्लोर टूटा हुआ आप लोग को दिख रहा होगा, बीच में से ब्लोर टूट गया है। तो ब्लोर लेने के लिए मैं चला गया था मार्केट और पुराना वाला ब्लोर मैं लेके आ गया हूँ, क्योंकि नया वाला ब्लोर मुझे मिल नहीं रहा था। मैंने बहुत ढूंढा, एक भंगार की दुकान से मुझे ये ब्लोर मिला है और मैंने इसको फिटिंग कर दिया। आप लोग देख सकते, इस एसी का काम हो गया अब कंप्लीट।